सिया, what season is going on? कौन सा मौसम चल रहा है सिया? रेनी सीजन। वेरी गुड। एंड मम्मा आपसे क्वेश्चन पूछेगी, आप आंसर दोगे? Yes. वेरी गुड। अच्छा बताओ, जब रेन होती है ना तब क्लाउड्स कौन से कलर की होती है, कौन से कलर की हो जाती है? ब्लैक, काला हो जाता है ना। एंड सन कहाँ चला जाता है? हाइड हो जाता है। वेरी गुड। एंड जब सीजन रेनी सीजन होता है ना तो हम कौन सी चीज़ की यूज करते हैं? व्हाट वी यूज इन रेन? बताओ। अम्ब्रेला। वेरी गुड। और रेनी सीजन में हम और क्या क्या लेते हैं? रेनकोट, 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 अम्ब्रेला, है ना सिया? एंड जब रेनी सीजन होता है ना तो सिया का फेवरेट क्या खाने का मन करता है? पकोड़े, पकोड़े गरम। पकोड़े गरम। ओके। एंड हम रेनी सीजन में और क्या करते हैं? क्या बनाते हैं? पानी में क्या खेलते हैं? पानी में घूम जाते हैं। पेपर बोट चलाते हैं ना, पेपर बोट बनाते हैं ना सिया? आपको रेनी सीजन अच्छा लगता है? अच्छा लगता है रेनी सीजन। वाह, बारिश हो रही है सिया। घूमो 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 घूमो, बारिश हो रही है। रेन रेन गो अवे। सिया बोलो। कम अगेन अनदर डे। बोलो, कम अगेन अनदर डे। Sia wants to play. Rain, rain, go away. And second rain, wo rhyme, okay? It's raining, it's raining. It's raining today. Say dip, dip, dip. Dip, dip, dip. ऐसे करो, dip, dip, dip. And it's raining today. The peacock is dancing today. Tip tip tap, tip tip tap. अच्छा सिया बताओ, जब रेन होती है ना तो कौन नाचता है? पंख फैला के कौन नाचता है? पीकॉक। एंड उसके साथ कौन निकलता है रेनी सीजन में? फ्रॉग। आपको फ्रॉग कहाँ है? फ्रॉग, फ्रॉग भी निकलता है ना रेनी सीजन में, है ना? आपको अच्छा लगता है सिया? अच्छा लगता है आपको? एक बार घूम जाओ, घूमो सिया। बारिश हो रही है। आई लव रेनी सीजन। आपको अच्छा लगता है रेनी सीजन? सिया, जब रेन बंद हो जाती है ना, जब रुक जाती है तो हमें स्काई में क्या दिखता है? कलरफुल रेनबो। बड़ा सा रेनबो स्काई में। आपको अच्छा लगता है रेनबो देखना?